शेर ने आज दरबार लगाया है, क्योंकि आज हिरण की सुनवाई होगी। शेर ने बिना पूरी बात जाने हिरण को शिकारी कुत्तों से मरवा डाला। ये ना इंसाफी मंत्री भालू से देखी नहीं गई। भालू बोला, महाराज ये कैसा इंसाफ किया आपने, अपने फैसले के खिलाफ भालू को जाते देख। शेर बोला, मेरे वफादार कुत्तों, भालू ने मेरे फैसले के खिलाफ जाने का दुस्साहस किया है, इसे भी मौत के घाट उतार दो। भालू ने कहा, महाराज मैंने 20 साल आपकी सेवा की है, कृपा करके मुझे 10 दिन की मोहलत दे दो। शेर मान गया। अब भालू 10 दिन तक शिकारी कुत्तों की सेवा करने लगा। 10 दिन के बाद सभा लगी। शेर ने भालू को कुत्तों के आगे डाल दिया, पर एक भी कुत्ते ने भालू को नहीं खाया। भालू बोला, देखा महाराज, 10 दिन कुत्तों की सेवा की और इन्हें मुझसे प्यार हो गया। ये सुन शेर ने शर्म